कुत्ता तूफान में गराज से बाहर खिंच गया और बवंडर में गायब हो गया। तूफान ने उसे उठाकर दूर फेंक दिया, जिससे उसके दोनों अगले पैर टूट गए। लेकिन ये कुत्ता हार मानने वाला नहीं था। उसने सिर्फ अपने पीछे के काम करने वाले पैरों से रेंगते हुए घर लौटने की ठान ली। और तूफान के 3 हफ्ते बाद उसके मालिकों ने उसे अपने घर के बरामदे पर बैठे हुए पाया, शरीर पर कट के निशान और धूल मिट्टी से ढका, लेकिन जिंदा। उसे तुरंत वेटरनरी डॉक्टर के पास ले जाया गया और कई हफ्तों की देखभाल के बाद वो आखिरकार फिर से खड़ा हो सका।